आज जो है दोस्त एक टीवी का एलईडी टीवी का सेटअप दिखाएंगे आप लोग को। और थोड़ा सा माइक भी चेक कर लेते हैं, कभी कभी साउंड भी रिकॉर्ड नहीं हो पाता है। तो इस जगह पे भैया पहले से खोल के रखे हुए थे इस जगह पे। और थोड़ा सा लाइट इस जगह पे कट गया है, तो लाइट कट गया तो कोई दिक्कत है नहीं, लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार से खोल के रखे हुए थे। यहाँ पे दिखा दीजिए भैया। ये एलईडी टीवी है जो कि 32 इंच का है, जो कि सैमसंग कंपनी का एलईडी टीवी है। तो आप लोग को इस जगह पे दिखा रहे हैं इस प्रकार से, देख सकते हैं। इस जगह पे हम फ्रंट साइड से भी आप लोग को दिखा देंगे इस एलईडी टीवी को, और इसमें क्या प्रॉब्लम है उसके बारे में भी हम बताएंगे। तो सबसे पहले नंबर इसको हम फ्रंट साइड से भी आप लोग को दिखा दे रहे हैं कि कौन सा कंपनी का एलईडी टीवी है। तो देख सकते हैं ये जो है सैमसंग कंपनी का एलईडी टीवी है, जो कि 32 इंच का एलईडी टीवी है। वहाँ पे लोगो दिखा दीजिए भैया, नजदीक से लिखा जो लिखा हुआ है। तो इस जगह पे देख सकते हैं सैमसंग लिखा हुआ है दोस्त। और इसमें क्या प्रॉब्लम है, इसमें प्रॉब्लम यह है कि इसका जो है ना साउंड प्रॉब्लम है। तो इस जगह पे जो ये आईसी लगा हुआ है, ये वाला, ये दोनों आईसी जो है इस जगह पे वर्क नहीं कर रहा है। और ये मेरे पास आईसी जो है ये मेरे पास है नहीं दोस्त। तो इसको किस प्रकार से ठीक किया जाता है उसके बारे में हम अपनी वीडियो में आप लोग को इस जगह पे बताने वाले हैं क्लियर। तो उसके लिए क्या करना होगा, उसके लिए जो है से कुछ सेटअप यहाँ पे करना है, जो कि हम अपनी वीडियो में दिखाएंगे। तो सबसे पहले नंबर हम स्पीकर को भी आप लोग को चेक करके दिखा दे रहे हैं कि स्पीकर इस जगह पे जो है वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है, वो दिखाएंगे हम अपनी वीडियो में। तो थोड़ा भैया पकड़ लीजिएगा आराम से, इसी जगह पे दिखाइए, यहाँ पे फोकस करिए। तो ये मेरे पास मल्टीमीटर है जिसको हम कंटिन्यूटी मोड पे लगा लिए हैं। थोड़ा सीधा में करिए, हाँ ठीक है। कंटिन्यूटी मोड पे इसको हम लगा सेट कर दिए हैं दोस्त। और सेट करने के बाद इसको जो है से यहाँ पे स्पीकर का जैक है, देखा दीजिए भैया इस जगह पे। तो इस जगह पे जो ये केबल लगा हुआ है ये स्पीकर का, इसको इस जगह से खोल लेना है। खोल दिए, खोलने के बाद अब क्या करेंगे, इसको इस जगह पे हम चेक करके आप लोग को दिखा रहे हैं मीटर में। मीटर को इसी जगह पे रख दिए हैं। और थोड़ा सा सिंगल में जो है ना वीडियो शूट करना थोड़ा मुश्किल पड़ जाता है, तो इसको इस प्रकार से सेट कर ले रहे हैं। मीटर को इस जगह पे सेट कर दिए। और सेट करने के बाद यहाँ पे इसमें लाइट भी जलता है। तो इसको इस प्रकार से यहाँ पे चेक करेंगे, दिखाइएगा इस केबल पे दिखाइएगा भैया। तो इस केबल पे हम देख सकते हैं, चेक कर रहे हैं। इस प्रकार से चेक करेंगे तो देख सकते हैं बीप का साउंड आ रहा है मीटर में, जो कि मेरा स्पीकर इस जगह पे जो है ना वो क्लियर है, यानी कि सही है। यहाँ पे आईसी से प्रॉब्लम है इसका, तो इसमें आईसी से दिक्कत है। तो उसको किस प्रकार से ठीक किया जाता है उसके बारे में हम अपने वीडियो में आप लोग को इस जगह पे क्लियर बताने वाले हैं। और अब जो है दोस्त इस जगह पे क्या करेंगे, इस जगह पे आप लोग को हम क्लियर दिखाएंगे। तो ये मेरे पास एक बोर्ड है जो कि 15 वाट स्पीकर आउटपुट के लिए है इस प्रकार का। 3110 इसका मॉडल नंबर है, और इसी को हम ऑडियो ऑडियो के लिए यूज करेंगे इस जगह पे। तो इसको किस प्रकार से यूज करना है उसके बारे में हम अपने वीडियो में आप लोग को बताएंगे कि इसको किस प्रकार से आप इजी तरह से सेट कर सकते हैं इस एलईडी टीवी में। उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसका सेटअप करेंगे। तो इसका सेटअप करने के लिए क्या करेंगे, देख सकते हैं इस केबल को हम इतना बड़ा बड़ा काट लेंगे, इस प्रकार से बराबर करते हुए इस जगह पे। इस प्रकार से बड़ा छोटा भी आप काट सकते हैं, कोई दिक्कत है नहीं। तो इतना हम काट ले रहे हैं इस जगह से, क्लियर दिखाइएगा भैया, ठीक है। तो इस जगह से इसको हम रिमूव कर लिए हैं, देख सकते हैं इतना। और काटने के बाद अब क्या करेंगे, इसको जो है इस जगह पे थोड़ा थोड़ा इसे छील ले रहे हैं, इस प्रकार से छील लिए। और छीलने के बाद इस केबल को इसी जगह पे रख दे रहे हैं। और रखने के बाद इसमें इस जगह पे हम जोड़ेंगे, इसको दिखाइएगा भैया इसी जगह पे, फोकस करिएगा क्लियर। तो इसको हम सप्लाई के तौर पे जोड़ेंगे, कि सप्लाई इसको यूज करना है और किस जगह पे यूज करना है उसके बारे में भी बताएंगे। और थोड़ा सा किसी के घर पे काम करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है दोस्त, लेकिन हम क्लियर आप लोग को इस जगह पे दिखाने वाले हैं। तो इसमें कितना वोल्ट सप्लाई ये बोर्ड लेगा, यानी ऑडियो बोर्ड जो है वो कितना वोल्ट सप्लाई लेता है उसके बारे में हम बताएंगे अपनी वीडियो में। तो इस जगह पे इसमें रांगा ले ले रहे हैं थोड़ा सा, और लेने के बाद बोर्ड को फिलहाल के लिए साइड में रख दे रहे हैं। और यहाँ पे इसका सप्लाई जोड़ेंगे, इस जगह पे सप्लाई हमको जोड़ना है यहाँ पे। तो इस जगह पे लिखा हुआ है जो कि हम अपनी वीडियो में आप लोग को दिखाएंगे इस प्रकार से, प्लस और माइनस इस जगह पे सोल्ड कर देंगे। तो क्लियर सोल्ड करना इस जगह पे, तो क्लियर ही सोल्ड करेंगे। तो देख सकते हैं क्लियर हम इस जगह पे सोल्ड कर दिए दोस्त, इस प्रकार से। और ये शॉर्टिंग नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पे इस प्रकार से इसको सोल्ड कर दिए हैं। तो क्लियर हम दिखाने का कोशिश करेंगे अपने कैमरा में। इस जगह पे देख सकते हैं जी 8 वोल्ट से लेकर 24 वोल्ट तक ये वर्क करेगा। तो इस प्रकार से इसको सोल्डिंग कर दिए।
और सोल्डरिंग करने के बाद अब जो है इस जगह पे क्या करना है, ये साइड में स्पीकर का केबल लगेगा, ये साइड में, तो इस जगह पे थोड़ा फ्रेश कर ले रहे हैं। इस प्रकार से फ्रेश कर लिए। और फ्रेश करने के बाद अब क्या करना है, यहाँ से इस जैक को हमको रिमूव करना होगा, यानी इस जैक को काट देना है इस जगह से। दिखाइए भैया इस पे, इस जगह से इस जैक को हम इस जगह से थोड़ा सा बड़ा ही काटेंगे, इस प्रकार से देख सकते हैं, इतना रहने देंगे और इतना ही काट लेंगे इस जगह से, इस प्रकार से। तो मेरा कटर भी खराब हो गया है इस जगह पे, तो देखते हैं इसे काट कर। इस प्रकार से इसको यहाँ पे कट लगा लेना है इस जगह पे। इस जगह पे इसको कट लगा लिया और कट लगा कर हटा देंगे। और यहाँ से जो है इसको केबल को सबसे पहले नंबर इस प्रकार से छील लेना है, थोड़ा थोड़ा इस जगह पे। पेस्ट लगा दिए। पेस्ट लगाने के बाद यहाँ पे सोल्ड कर लेंगे। दिखाइए भैया, इस जगह पे सभी केबल को इस प्रकार से सोल्ड कर लेना है। तो यहाँ पे जो है अब सोल्ड करेंगे दोस्त। तो इसमें दो स्पीकर है, ये वाला देख सकते हैं, तो दोनों स्पीकर को इस जगह पे कनेक्शन कर लेंगे यहाँ पे। तो कनेक्शन करने से पहले यहाँ पे सोल्ड कर ले रहे हैं इस प्रकार से। इस प्रकार से यहाँ पे सोल्ड कर लेंगे और सोल्डरिंग करने के बाद आप लोग को दिखा रहे हैं क्लियर। देख सकते हैं एक केबल को हम इस जगह पे, एक स्पीकर का केबल जोड़ दिए हैं, दूसरा स्पीकर का केबल इस जगह पे जोड़ेंगे इस प्रकार से। वो साइड दिखाइए। तो इस जगह पे इसको जोड़ेंगे। तो इस प्रकार से देख सकते हैं दोस्त, इसको यहाँ पे सोल्ड कर दिए और सोल्ड करने के बाद आप लोग को दिखा रहा है नज़दीक से, यहाँ पे दिखाइए भैया नज़दीक से। और इसे इस प्रकार से फ्रेश कर लेना है, साफा कर लेना है, कहीं से शॉर्टिंग नहीं रहना चाहिए इस जगह पे। तो इस प्रकार से इसको फ्रेश कर लेंगे। तो फ्रेश कर दिए, इस प्रकार से इसका सेटअप यहाँ पे हो गया। ये जो है 12 वोल्ट सप्लाई के लिए है, 12 से 24 वोल्ट सप्लाई के लिए ये केबल है। ये केबल जो है 12 से 24 वोल्ट सप्लाई के लिए है। और ये जो है स्पीकर का केबल यहाँ पे जोड़ दिए हैं। और जोड़ने के बाद इसका सेटअप इस प्रकार से कंप्लीट हो गया है। अब क्या करना है, अब कुछ और काम करना है, जो कि ये मेरे पास केबल है, ये वाला केबल, इसमें से अब 3 वायर और निकालेंगे इस जगह से। इतना केबल इस जगह से कट लगा लेना है, इस प्रकार से कट लगा लिए। देख सकते हैं इस प्रकार का केबल हम निकाल दिए। निकालने के बाद अब क्या करना है, यहाँ पे कनेक्शन करेंगे इसका। तो यहाँ पे जो ब्लैक केबल है ना, ये वाला, ये ब्लैक जो केबल है, इसका कनेक्शन किस जगह पे करना है उसके बारे में हम बताएंगे। तो ये ब्लैक केबल का कनेक्शन इस जगह पे करेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है ग्राउंड जो है ना, वो बीच में लिखा हुआ है, तो बीच में ही कर लेंगे। पकड़िए भैया इसको एक हाथ से, ये साइड पकड़िए। सबसे पहले नंबर इस जगह पे थोड़ा थोड़ा रांगा का यूज कर लेंगे। तो इस प्रकार से इसका रांगा का यूज कर लिए। अब इसके बाद जो है ब्लैक केबल हम इस जगह से लेंगे और यहाँ पे बीच में इसको अटैच कर देंगे इस जगह पे। दिखाइएगा भैया बढ़िया तरीके से।
इस जगह पे ब्लैक केबल को हम सोल्ड कर दिए, लेकिन ये जैसे होना चाहिए वैसा हुआ नहीं सोल्डिंग, तो इसको ए साइड से सोल्डिंग करना है, दिखाइएगा थोड़ा। इस प्रकार से एक केबल को सोल्डिंग कर दिए, बाकी 3 केबल और 2 केबल और बच गया है ये वाला, तो इसको भी इस जगह पे हम सोल्ड कर देंगे। तो ये जो है सो ऑडियो के लिए है, एल हो गया यानी लेफ्ट साइड, और आर हो गया राइट साइड। तो यहाँ पे देख सकते हैं 2 केबल को अभी जोड़े हैं, एक केबल और जोड़ लेना है। इस जगह पे एक केबल को जोड़ देंगे। तो इस प्रकार से देख सकते हैं तीनों केबल का जो कनेक्शन है वो इस जगह पे कंप्लीट हो गया है, और कंप्लीट होने के साथ साथ में इस प्रकार से इसका सेटअप हो गया दोस्त। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार से इसका सेटअप है, दिखा दीजिए अभी नज़दीक से। इस जगह पे देख सकते हैं इस प्रकार से सेटअप है, जो कि हम नज़दीक से भी दिखाएंगे आप लोग को इस जगह पे। और अब जो है दोस्त इस जगह पे क्या करेंगे, इस जगह पे जो है ये डबल टेप है मेरे पास, तो इस डबल टेप का यूज़ करेंगे। तो इस जगह से इसको कट कर लेंगे इस प्रकार से। कट करने के बाद इसको जो है डबल टेप से जो है चिपका देना है इस जगह पे। कहीं पे भी आप चिपका सकते हैं इसको, तो इसी जगह पे इसको हम चिपकाएंगे इस प्रकार से। देख सकते हैं इस जगह पे इस बोर्ड को इस प्रकार से हम चिपका दिए। यहाँ पे अभी ये कबड़ेगा नहीं, थोड़ा सा इसे अंदर की ओर प्रेस कर देना है इस प्रकार से कि कबड़े उबड़े ना। तो इस जगह पे इसको हम चिपका दिए हैं, चिपकाने के बाद यानी साट दिए हैं। साटने के बाद अब जो है कनेक्शन करेंगे इस जगह पे। तो कनेक्शन करने के लिए क्या करना होगा, यहाँ पे जो है ये 12 वोल्ट सप्लाई के लिए है, तो 12 वोल्ट सप्लाई का यूज़ करेंगे इस जगह पे। इस जगह पे 12 वोल्ट सप्लाई का यूज़ करेंगे, जो कि हम इस जगह पे करके आप लोग को दिखाने वाले हैं कि 12 वोल्ट सप्लाई कहाँ पे मिलता है। तो उसको भी हम चेक करेंगे इस जगह पे एलईडी टीवी में। तो यहाँ से ही करिएगा, लीजिए। तो 12 वोल्ट सप्लाई इस जगह पे हम चेक कर ले रहे हैं दोस्त। तो चेक करने के लिए क्या करना होगा, मल्टीमीटर को इस प्रकार से रखना है यहाँ पे, और इसे 20 वोल्ट के रेंज पे सेट कर लेंगे इस जगह पे। 20 वोल्ट के रेंज पे सेट कर दिए, और सेट करने के बाद अब जो है इस जगह पे हम सप्लाई को चेक करेंगे सबसे पहले नंबर। तो सप्लाई को चेक करने के लिए इसमें हमको पावर देना होगा, तो पावर हम इस जगह से दे देंगे ये वाला प्लग से। एलईडी टीवी में इस जगह पे पावर दे देना है। तो पावर हम इस बोर्ड से यहाँ से दे ले रहे हैं, इस जगह से दिखा दीजिए भैया। इस जगह से जो है पावर देंगे यहाँ से। तो पावर हम दे दिए हैं एलईडी टीवी में, यहाँ पे देख सकते हैं पावर आ जाएगा थोड़ा सा देरी के बाद, इसमें पावर आ गया है। और एलईडी टीवी जो है ऑन भी हो गया है इस जगह पे। तो आप लोग को डिस्प्ले दिखा दे रहे हैं, तो देख सकते हैं ये जो है ऑन हो गया इस जगह पे, और नो सिग्नल इस प्रकार से लिख के आ गया है टीवी पे। अब इसको हम फिर से दोबारा से इस जगह पे पट कर लिए, और इस जगह पे मीटर रखने के बाद आप लोग को वोल्टेज चेक करके दिखा रहे हैं। तो मीटर को इस जगह पे रख दे रहे हैं इस प्रकार से, पता चल रहा है ना भैया। तो मीटर को देख सकते हैं यहीं पे रख दे रहे हैं, और इसको वोल्टेज एक हम ग्राउंड कर ले रहे हैं। और ग्राउंड करने के बाद यहाँ पे कैपेसिटर लगा हुआ है, इस पे देख सकते हैं 12 वोल्ट हमको 13 वोल्ट मिल रहा है। उस जगह पे वोल्टेज दिखा दीजिए, वोल्टेज मिल रहा है तो यहाँ पे दिखा दीजिएगा थोड़ा सा नज़दीक से। नज़दीक से देख सकते हैं रेड कलर का फ्रंट जो है इस जगह पे कैपेसिटर के साथ है, तो यहाँ पे 12 वोल्ट मिल रहा है, तो यहीं से कनेक्शन करेंगे उसको। तो कनेक्शन करने के लिए पावर ऑफ करेंगे इस जगह से टीवी का। पावर ऑफ करने के बाद इसका कनेक्शन कर लेंगे, यहाँ पे दिखाइए भैया। तो इस कैपेसिटर के साथ आप कनेक्शन कर सकते हैं इजी तरह से। तो इसी कैपेसिटर के साथ हम कनेक्शन करेंगे इस जगह पे। तो इस प्रकार से इसको छील लेना है केबल को सबसे पहले नंबर, इस प्रकार से। और छीलने के बाद यहाँ पे पेस्ट लगा ले रहे हैं। और इसमें सोल्ड कर लेंगे सबसे पहले नंबर।
इस जगह पे सोल्ड कर लिए। सोल्ड करने के बाद अब क्या करना है, यहाँ पे पेस्ट लगा लेना है, और पेस्ट लगाने के बाद इसको, इस केबल को यहाँ पे सोल्ड करेंगे इसी जगह पे, इस कैपेसिटर के साथ। तो इसे इस जगह पे सोल्ड कर दिए। सोल्ड करने के बाद इस प्रकार से इस केबल को कर देंगे, और दूसरा केबल को नेगेटिव के साथ यहाँ पे सोल्ड कर लेना है इसी कैपेसिटर के साथ। कहीं पे जाने का जरूरत नहीं है, इसी जगह पे इसको सोल्ड कर लेंगे। यहाँ पे ये हो गया निगेटिव, तो इसको भी सोल्ड कर दिए। इसका सेटअप इस प्रकार से यहाँ पे पॉजिटिव और निगेटिव का कंप्लीट हो गया है। अब इसके बाद क्या करना है उसके बारे में भी बताएंगे कि इसमें ऑडियो आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो उसको चेक करने के लिए यहाँ पे ये केबल है, ये जो तीनों केबल है, इसमें देखिए हम ऑडियो चेक करके दिखा रहे हैं आप लोग को। तो सबसे पहले नंबर इस केबल को साइड में कर ले रहे हैं, और इसे फिर से दोबारा से पावर देंगे। टीवी में पावर दे दिए हैं, और टीवी मेरा ऑन हो गया है। और यहाँ देखिए ऐसे पकड़ने के बाद आपको खरखराहट का साउंड सुनाई पड़ रहा होगा, इस प्रकार का देख सकते हैं। इस प्रकार से दोनों में हम सुना रहे हैं, दोनों में देख सकते हैं खरखराहट का साउंड जो है माइक में यहाँ पे सुनाई पड़ रहा होगा इस प्रकार है। और दूसरा में, तो दोनों स्पीकर मेरा यहाँ पे दिखा दीजिएगा, इसमें पावर भी आ गया है। ये जो मॉड्यूल हम लगाए हैं इसमें इस प्रकार से पावर आ गया है दोस्त। अब इसका कनेक्शन करेंगे, कहाँ पे कनेक्शन करना है उसके बारे में भी हम अपने वीडियो में आप लोग को बताने वाले हैं। तो उसका कनेक्शन करने के लिए क्या करना होगा उसके बारे में बताएंगे। सबसे पहले नंबर पावर ऑफ कर लेना है, पावर ऑफ कर दिए। अब ये तीनों केबल का जो है कनेक्शन कर लेना है। तो किस जगह पे कनेक्शन करना है उसके बारे में हम आप लोग को इस जगह पे क्लियर बताने वाले हैं। यहाँ टाइप करते जाइएगा। और अब जो है दोस्त, इस मदरबोर्ड को हमको इस जगह से रिमूव करना होगा, और मदरबोर्ड को रिमूव करने के लिए सबसे पहले नंबर इस केबल को छोड़ा देंगे जो ये वाला 19 वोल्ट सप्लाई के लिए रहता है। इसको इस जगह से निकाल दिए, देख सकते हैं, निकाल कर साइड कर दे रहे हैं। इसका काम अभी नहीं है, इसको निकाल दिए। और इस मदरबोर्ड को निकालने के लिए कुछ नहीं करना है, ऐसे उठाना है थोड़ा सा इस प्रकार से, और इसको ऊपर की ओर प्रेस करिएगा इस प्रकार से यहाँ, तो ये मदरबोर्ड निकल जाएगा। देख सकते हैं कितना ईजी तरह से निकल गया। और निकालने के बाद अब क्या करना है, इसको जो है पट कर लेना है। तो पट करने से पहले इस जैक को यहाँ से निकाल ले रहे हैं, सभी जैक को इस जगह से निकाल देंगे। तो अगर मान लिया जाए कि नहीं निकालते हैं तो यहाँ से इसी को हम निकाल दे रहे हैं इस प्रकार से। निकालने के बाद यहाँ से इस सेंसर को भी निकाल ले रहे हैं। और इस बैकलाइट केबल को इस जगह से निकाल देना है, निकाल दिए। और निकालने के बाद इस मदरबोर्ड को इस प्रकार से पट करेंगे, और इस केबल को अंदर से इस प्रकार से डालेंगे इस जगह से। और डालने के बाद मदरबोर्ड को इस प्रकार से पट कर दिए दोस्त, पट कर दिए। पट करने के बाद अब इसका कनेक्शन करेंगे इस केबल का। तो कनेक्शन कहाँ पे करना है ये देख सकते हैं, ये वाला, ये जो है ना ऐसे हेडफोन के लिए है, जिससे आप होम थिएटर का कनेक्शन कर सकते हैं। तो इसी जगह पे हमको कनेक्शन करना है। उसका कनेक्शन कैसे करना है, तो यहाँ पे ये वाला है, ये पिन जो है से इस जगह पे है, तो इसी जगह पे हमको सोल्डिंग भी करना होगा यहाँ पे। तो इसको हम सबसे पहले नंबर ग्राउंड को चेक करेंगे मीटर से। तो मीटर को इस जगह पे रख ले रहे हैं इस प्रकार से, और इसे कंटिन्यूटी मोड में लगाने के बाद ग्राउंड को चेक कर ले रहे हैं इस जगह पे। तो यहाँ पे ग्राउंड चेक करने के लिए यहाँ से भी ग्राउंड अप कर सकते हैं इस जगह से। ये जो है ना सभी जो ऐसे ग्राउंडे हैं, तो इस जगह पे देखते हैं चेक करके, ये ग्राउंड है, ये ग्राउंड नहीं है, ये ग्राउंड नहीं है। ये साइड में देखते हैं, ये साइड में जो है ये वाला ग्राउंड है। तो हमको देखना होगा इसमें कि दोनों साइड में आपको पिन को सोल्डिंग करना है, यानी कि दो साइड इसका आप ले सकते हैं। तो इस जगह पे देख सकते हैं, ये जो बीचे वाला है ना, ये बीचे वाला ये ग्राउंड है इस जगह पे। तो जूम करके आप लोग को दिखा दे रहे हैं, क्लियर हम दिखाएंगे। तो इस जगह पे थोड़ा जूम कर लिए, और जूम करने के बाद और जूम करेंगे, और जूम करेंगे थोड़ा सा, और इस जगह पे हम दिखाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं ये पॉइंट है, ये वाला पॉइंट जो है से ग्राउंड है, जो कि मीटर पे मेरा बीप का साउंड आपको सुनाई पड़ रहा होगा। तो इस प्रकार का ये ग्राउंड है, और ये दोनों जो है ना से एल और आर है। तो इसमें हमको स्पीकर का कनेक्शन करना होगा। तो इसी जगह पे हम सोल्डिंग करेंगे, और सोल्डिंग करने के बाद आप लोग को इस जगह पे हम दिखा रहे हैं। तो इस केबल को यहाँ पे सोल्डिंग कर लेना है। तो थोड़ा सा इसे कट लगाना होगा, जैसे कि बड़ा हो गया केबल, तो ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है।
इतना कट लगा लिए, और कट लगाने के बाद इस केबल को यहाँ पे सोल्ड कर लेना है। तो इसे सबसे पहले नंबर छीलना होगा, और छीलने के बाद इसे जो है इस प्रकार से यहाँ पे पेस्ट लगा लेंगे सभी केबल में, इस जगह पे पेस्ट लगा लेंगे। तो पेस्ट हम लगा लिए। पेस्ट लगाने के बाद इस जगह पे क्या करेंगे, सोल्ड कर लेंगे सबसे पहले नंबर केबल में, दिखाइएगा भैया। और बोर्ड से साइड होके सोल्ड करना है। अगर बोर्ड पे गिर जाता है सोल्डरिंग तो आपका बोर्ड जो है शॉर्टिंग हो सकता है। तो बोर्ड से साइड होकर हम सोल्ड कर लिए, और यहाँ पे सोल्डिंग कर लेना है थोड़ा सा पिन पे, इस जगह पे। इस प्रकार से तो सोल्डिंग कर लिए। और ये जो ब्लैक कलर का केबल है, ब्लैक कलर का, वो जो है निगेटिव है। तो इस जगह पे हम निगेटिव के साथ में सोल्ड कर देंगे इस प्रकार से। और ये जो है से एल और आर है, यानी लेफ्ट और राइट है, तो इस जगह पे इसको भी सोल्ड कर लेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं तीनों केबल का कनेक्शन जो है इस प्रकार से क्लियर हम आप लोग को दिखा दे रहे हैं। यहाँ पे कर दिए हैं दोस्त इस जगह पे, और थोड़ा नज़दीक से दिखाइए। इस जगह पे देख सकते हैं इस प्रकार से कर दिए, और करने के बाद इसका कनेक्शन हो गया है। लेकिन एक बात और यहाँ पे ध्यान देना है, क्या कि यहाँ से आप नाप सकते हैं, तो ये साइड में भी बताया गया वही, यहाँ से देख सकते हैं ये पिन और ये वाला पिन अलग है, जो कि इसके साथ में है यहाँ पे। तो देख लेते हैं इस जगह पे, ये वाला पिन इसके साथ में है, और ये ग्राउंड वाला पिन इसके साथ में है। ये जो ग्राउंड है वो इसके साथ में होगा, देख ले रहे हैं। थोड़ा सा ये भी चेक करना बहुत ज़रूरी है। तो ये साइड में ग्राउंड जो है इसका इसी इसके साथ में है। तो अभी हम चेक कर ले रहे हैं, उसके बाद इसका फाइनल हम आप लोग को बताएंगे इस जगह पे। तो यहाँ पे बोर्ड को फिर से दोबारा से सेट कर लेना है इसी जगह पे। जिस प्रकार से ये सेट था उस प्रकार से इसको हम यहाँ पे सेट कर लेंगे इस प्रकार से। इस जगह पे इसको सबसे पहले नंबर बैठा लेना है। इस प्रकार से इसको बैठाने के बाद लॉक कर दिए। लॉक करने के बाद इसका सेटअप जो है इस प्रकार से यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। और होने के बाद अब इसको हम चेक करके देखेंगे इस जगह पे कि मेरा वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो इस जगह पे इसको बैठा दिया है। बैठाने के बाद फिर से दोबारा से पावर देने वाले हैं इस जगह पे। तो इसमें हम इस जगह से पावर देंगे यहाँ से, और पावर देने से पहले इसको यहाँ पे लगा लेना है, बैक लाइट को लगा दिए। लगाने के बाद इसे पावर दे दे रहे हैं इस जगह से। पावर दे दिए टीवी में, और टीवी में पावर देने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं इसका डिस्प्ले आ जाएगा इस प्रकार से। और डिस्प्ले तो आ गया, लेकिन साउंड अब इस जगह पे आता है कि नहीं आता है उसके बारे में हमको चेक करना होगा इस जगह पे। तो चेक करने के लिए यहाँ से हमको ऑडियो केबल लगाना होगा। तो ऑडियो के लिए यहाँ पे हमको डीटीएच का कनेक्शन करना होगा। तो देखते हैं करके, उसके बाद आप लोग कुछ चेक करके दिखा रहे हैं इसको। और कितना मशीन हो गया। और अब जो है दोस्त देख सकते हैं यहाँ पे इस प्रकार से हम मॉड्यूल को सेट कर दिए हैं, जो कि हम क्लियर आप लोग को नज़दीक से दिखा दे रहे हैं, जूम करके दिखा दे रहे हैं। इस जगह पे देख सकते हैं इस प्रकार से इसको हम सेट कर दिए हैं, और यहाँ से इसको कनेक्शन कर दिए हैं इस प्रकार से।
और कनेक्शन करने के बाद अब इसमें हम फाइनल आप लोग को चेक करके दिखाते हैं कि इसमें साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो इसमें हम लाइट देने वाले हैं एलईडी टीवी में। तो इस जगह पे एलईडी टीवी है और इसको हम लाइट दे दे रहे हैं इस जगह से। तो यहाँ से हम ऑन कर ले रहे हैं। सबसे पहले नंबर इस प्रकार से ऑन कर दिए, देख सकते हैं एलईडी टीवी को इस जगह पे हम ऑन कर दिए हैं। और ऑन करने के बाद यहाँ पे इस प्रकार से ये ऑन हो गया है। और ऑन होने के बाद अब जो है सेटअप बॉक्स का यहाँ पे हम कनेक्शन करेंगे और यहाँ से पावर दे रहे हैं। तो साउंड हम थोड़ा सा ही सुनाएंगे आप लोग को कि साउंड दे रहा है कि नहीं दे रहा है इसमें। तो थोड़ा सा देरी के बाद इस प्रकार से यहाँ पे लिख के आया और लिख के आने के बाद देख सकते हैं इस जगह पे साउंड दोनों सेवा हुई, शौचालय बनाकर अच्छा है इस जगह पे। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे जो है साउंड को बंद कर ले रहा है और बंद करने के बाद टीवी को बंद कर दिए। और इस प्रकार से आप भी जो है से इसको रिपेयर कर सकते हैं इजी तरह से। तो ज्यादा तो आप लोग को वीडियो नहीं दिखाएंगे, यानी मॉड्यूल इस प्रकार से आप लगा सकते हैं इस जगह पे। और ज्यादा टाइम ना लेते हुए इस वीडियो को इसी जगह पे समाप्त करते हैं और नेक्स्ट वीडियो जो है से जल्दी अपलोड करेंगे आप लोग के बीच में। और ये सैमसंग कंपनी का एलईडी टीवी था जिसमें साउंड नहीं आ रहा था और इसी को रिपेयर करके हम अपनी वीडियो में दिखाएं। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो इस जगह पे इस वीडियो को समाप्त करते हैं और नेक्स्ट वीडियो जो है से जल्दी अपलोड करेंगे आप लोग के बीच में।